तो गाइस अब हम हैं टेंट के अंदर और बाहर काफ़ी हवा चल रही है, तो कपड़े वपड़े चेंज करके थोड़ा स्वेटर वगैरह पहन के अब हम चलते हैं बाहर। और ये लोग बना रहे हैं कॉफ़ी ठंडी ठंडी और देखते हैं बाकी क्या कर रहे हैं। चिमन क्या कर रहे हो? मैं यहाँ पे वीडियो तो बिल्कुल अच्छा बन नहीं रहा, ठंडी लग रही है? होंठ फट रहे हैं, शक्ल अच्छी से आ रही है। ठंडी लग रही है? ठंड लग रही है अब थोड़ा थोड़ा। तो फिर क्या पहना है ये पतला सा? पतला नहीं मतलब कि इससे नहीं लग रहा। पहले वो पहना था ना। बीमार हो जाएगी। मेरी फोटो खींचोगी? नहीं तो थोड़ा ऐसे इसको बस फोटो ही खींचनी है, मुझे क्रॉप कर देना। अब हम आगे चल के देखते हैं आगे क्या हो रहा है। बाकी मौसम आप देख सकते हो, बहुत हवा फिर से हवा ठंडा ठंडा हो चुका है। यहाँ पे क्या बनने की कोशिश हो रही है? यहाँ पे क्या बन रहा है? स्टोव जलाने की स्टोव जलाने की कोशिश हो रही है। स्टोव जलाने की कोशिश है। ओहो, यहाँ पे गुस्सा आते हुए ये बाहुबली लोग यहाँ पे काफी गुस्से में लग रहे हैं। वो पत्थर लगा रहा तू। ये बस मैं जब भी आती हूँ मुझे कोई काम दे देते हैं। ये बंदा जो है ना, ये मुझे कोई काम दे कहाँ गया? सॉरी, ये जो बंदा है क्या है, मैं बदमाश है को। ये जो बंदा है ना, ये कहाँ गया? ये जो बंदा है ना, ये मुझे कुछ काम देते रहते हैं। इस बंदे को मैं अपनी पूरी वीडियो से क्रॉप कर दूंगी। ये क्या हो रहा है? तेरे को अच्छा आपको बनाना है? चारों तरफ से घेरा कर दिया गया है, स्टोव डाला जाएगा और फिर उसको ठंडी ठंडी क्या बोलती हूँ मैं यार, ठंडी ठंडी को गरम गरम कॉफी बनाई जाएगी। गुड, ये भी अच्छा है। और ये बिल्कुल नाकाम। बहुत कोशिश किया बहुत कोशिशों के बाद जल गया। ये जो बन रहा है ना अभी, ये एक एग्जाम्पल है। कहते हैं ना कि लड़के मकान बनाते हैं और लड़कियां घर। समझ रहे हो बात को? समझ रहे हो? बोलो यार, कोई तो समझा, कोई समझा या नहीं समझा? कमेंट में बताओ। नहीं बुद्धू, जैसे कमाती तो वैसे आजकल लड़कियां भी है। इसमें कॉफी छोटन बनाएगी, पीऊंगी मैं। तो तू कुछ नहीं कर रही, इसका मतलब दिखा मुझे तेरा वो आपको टोपी दिख रही है छोटी सी, वो छोटे वो उधर कॉफी बना रही थी। जब तक यहाँ पे कुछ बन नहीं जाता तब तक वो जो वहाँ पे टोपी दिख रही है ना, लिपस्टिक चोरी की थी ना तूने? मुझे चटन की टोपी आज रात तो चटन की कॉफी बना रही है। आज रात चुस्की के लिए बेडरूम बन चुका है। और ये बन चुका है चुस्की के लिए बेडरूम। ओह वाओ, ये बन चुका है अब फाइनली। अब देखते हैं इसमें कुछ पकता है या नहीं, या इसमें भी ऐसे ही रहता है। और ये यहाँ का नज़ारा थोड़ा सा दोबारा हंसने पड़ेगी। दोबारा वो बातें बोलनी पड़ेगी। वो दिखाए ना, वो जो जो चुस्की कैसे गिरी चुस्की तू अभी? वो बनाया मैंने। वो कैसे बनाया? मतलब कि गिरते हुए नहीं, बट जब तू ये सब हो रहा है। चुस्की यहाँ पे गिर गई थी अभी। अच्छा शिप्रा तो अभी हम आए थोड़े ऊपर लकड़ियाँ इकट्ठा करने, क्योंकि हमें क्या करना है चिमन? हमें थोड़ी सी लकड़ी तोड़नी है, जैसे मैंने पहले ही बोला। लकड़ी नहीं। हाँ फिर क्या? वो दूसरे में था, अब दोबारा बोलना पड़ेगा आपको। हम क्या करने आए यहाँ पे? हम यहाँ लकड़ी तोड़ने आए हैं। क्यों? बता रहे ना बोल रहे, क्योंकि रात को थोड़ा सोच रहे कि बॉन फायर करें। नहीं सोच नहीं रहे, हमारा पक्का है। और ये देखो हमारा टेंट दिख रहा है यहाँ से। आहिस्ता ले जाना बहन, आहिस्ता। नहीं, इसको वीडियो नहीं बनाना आता, पता है? कौन किस्म में बच्चे था? और फाइनली अब हम यहाँ पहुँच गए टेंट के पास। ये देख, क्या है ये? किसी जानवर का स्केलेटन है, बोन है, स्केलेटन नहीं है। इधर भी देखना ना, किसी और जानवर का बोन। क्या पता हो सकता है, उसी जाना तो। और अब लकड़ियाँ तोड़ने के बाद कुछ रहमान हो जाए। फिलहाल तो पानी भी नहीं उबला है। शायद इसमें मैंने गीला वो डाल दिया, तो फिर वो धुआं उठा रहा है। यहाँ कुछ लोगों को कुछ ज़्यादा ही ठंड लगते हुए और यहाँ पे कुछ लोग ढांडते हुए कंबल को मिट्टी बना और यहाँ कुछ लोग हंसते हुए।
और कुछ लोग दूर से आग जलाते हुए। तो बताइए कैसी है, कैसी है, कैसा है? मिर्ची है, बहुत ही मिर्ची है। बहुत ही मिर्ची है। अभी 6 महीने से कम डालना बुरा हालत होने वाला है ना। होने वाला है, कोई बात नहीं, कुछ नहीं होगा, हमारे पास पानी ही पानी है। और यहाँ पे ये बड़ा सा मुंह खोल रही है, खाएगी जरा। उधर हालत दिखा पहले। लगता है आप लोग खत्म कर पाएंगे इसे? हाँ कर पाएंगे आराम से। पद्मा आपको क्या लगता है? आपको क्या लगता है आप खत्म कर पाओगे इसको? हाँ जरूर। देखा, ये होती है बात। और दोनों के लिप्स बिल्कुल लाल लाल होते हुए, इनको लिपस्टिक की कोई जरूरत नहीं है, ग्लॉस की कोई जरूरत नहीं है। पसीना नहीं दिख रहा लेकिन अफसोस मुझे। पसीना अंदर से आ रहा है। ओके मैं समझ रही हूँ, मैं समझ रही हूँ। और ये खत्म किया हमें आप पे बहुत गर्व हो रहा है। हमने बिल्कुल नहीं सोचा था, नहीं सोचा तो था, हमने सोचा था पद्मा नहीं खा पाएगा, पर अब हम गलत साबित हुए। पूरा खाया। का भी यकीन नहीं था। नहीं मुझे लगा तो खा ही लेगा। के यहाँ पे पानी देते हुए हालत खराब होते हुए, ये है असली सूरत, ये देखिए। अब वहाँ पे कोई और पानी पीने जाने के लिए वो पूरा डुबकी मारेगा पानी में। हालत किया। अगली बार खाओगे? नहीं खाओगे। कान पकड़ लो, आइंदा से नहीं खाएंगे। जिपी और पहन ले, उसको भी कोई पहन ले, ऊपर आराम मिलेगा। नहीं ये बहुत टाइट है। ओके जिप लगा ले जैकेट का। इतनी भी ठंड नहीं है। तो फाइनली गाइस शाम हो गई है। शाम के कितने बजे हैं? शाम के कितने बजे हैं कोई बताएगा मुझे जल्दी से? हाँ 7 बज चुके हैं। अब हम डिनर प्रिपरेशन हमारा चल रहा है। और ये हम सब इसमें दो रहे हैं क्योंकि बार बार वहाँ कौन जाएगा ना, काफ़ी दूर तो नहीं है लेकिन ठंड लग रही है। तो अब हम प्याज टमाटर काट के हम बनाने वाले हैं मीट की चिकन मीट। तो क्या था ये ऐसा वाला। तो अब हम मीट बना के आपको खिलाएंगे और खुद भी खाएंगे। आपको क्या विजुअली खाओगे। ओके मैं इतना ही स्टाइल क्यों कर रही हूँ? ओके अब ज़्यादा टाइम नहीं, बाय। यहाँ पे लाइट का इंतजाम भी हो चुका है। मस्त मस्त लाइट का इंतजाम हो चुका है। मस्त लाइट। अब ये देखो हमारे यहाँ पे कितनी रोशनी है। तो अब बॉनफायर की तैयारी हो रही है। डिनर टाइम हो गया है। थोड़ा सा लाइट दिखा दीजिए मुझे, थोड़ा सा लाइट दिखा दीजिए मुझे। ये है मीट एंड राइस बना है। सॉरी टू वेजिटेरियन हु आर वेजिटेरियन। हमें कब मिलेगा? वहाँ किसी को खाना अच्छा लगता है। पद्मा तो ये पद्मा का हो गया है। लोग डरते हुए क्योंकि वहाँ थोड़ा अंधेरा हो गया है। और ये मेरा है। लग तो बहुत टेस्टी रहा है, खा के देखते हैं। पेप्सी आ गया, नींबू। गुड नाइट बॉयज। गुड नाइट। हाँ पहना क्या है? टोपी।
सो फाइनली थोड़ा खाना पीना छोड़ के हम ऊपर आए हैं चलते हुए। सो फाइनली हमारा रैप अप, हमारा ये क्या था, हमारा ट्रैकिंग था, ट्रैकिंग तो नहीं था, कैंपिंग था, कैंपिंग बोल सकते हैं। हमारा कैंपिंग का रैप अप हो चुका है। ओके सो अब बस मिलते हैं थोड़ी देर बाद फिर से, थोड़ा जाते वक्त भी बनाएंगे वीडियो और उसके बाद तब होगा हमारा फाइनल रैप अप। पैकिंग हो चुकी है, सबने सामान उठा लिया है और सब चलते हुए। तो मैं कुछ और पकड़ूं? ये पकड़ो, चुस्की ये पकड़ो। रुक जा, अब 7%, आप कुछ नहीं कर सकते, आप टाइम लैप्स नहीं कर सकते। मैं ये कुपू पकड़ लेती हूँ, एक और कुपू पकड़ लेते हैं। चलो साथियों, और ये दोबारा लोडिंग करते हुए जाने की तैयारी। कितनी बजाने की तैयारी? फाइनली लोडिंग हो चुकी है। अब हम जाएंगे मैच में, इधर राजू दूर से पीछे बैठेंगे एंड देन विल हैव फन। ओके, पता भी आ बैठ रहे हैं, मैं भी आ रही हूँ। जरा कोई मेरा फोन पकड़ लो पहले तो। ये मैंने क्या क्रश किया? बाय, मजा आया, बहुत मजा आया। फोन बाहर दोबारा आएंगे हम वापस। बाय बाय। कुड़िए मट्टू तू हो गई मुंडे दे, कुकड़ कड़कड़ा अंगारगी उड़ेगी, हो गए गुड्डे दे। क्या चीज़ है? आओ सामने, आओ सामने। तेरे नाल मेरा आसनी मेरे होश खो गई, दिल रो कहा। वे टू होम हमने सोचा कि यहाँ पे डैम है, क्यों ना डैम देख लिया जाए। Look at this.